अस्सलामुअलैकुम। वेदर ऑफ पाकिस्तान में खुश आमदीद। मगरबी हवाओं का सिलसिला इस वक्त मुल्क के शुमाली इलाकों में मौजूद है। आइंदा 24 घंटों के दौरान सवात, शांगला, पेशावर, कोहाट, मालम जब्बा, दीर, नौशहरा, स्वाबी, हरीपुर, हज़ारा, मालाकंड, बालाकोट, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाग, कोटली और गिरदनवाह में, जबकि गिलगित के तमाम अजला में कहीं कहीं तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, खित्ता पोठोहार, डेरा इस्माइल खान में भी चंद मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ हल्की बारिश का इम्कान है। सिंध और बलूचिस्तान के मैदानी इलाके इस वक्त शदीद गर्मी की लपेट में हैं, जहां का दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है। मुल्क के दीगर इलाकों में अगले चंद रोज़ तक किसी बारिश का कोई इम्कान नहीं। अगले 4 से 5 रोज़ के दौरान मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में तेज़ गर्द आलूद हवाएं चलने की तवक्को है, जिससे दिन का दर्जा हरारत 3 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड तक कम रहने का इम्कान है। ताहम बलूचिस्तान और सिंध के मैदानी इलाकों में गर्मी की शिद्दत बरकरार रहने की तवक्को है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित में अच्छी बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश KPK में ककोल 39, पटन, मालम जब्बा, कलाम 25, सैदो शरीफ 22, बालाकोट 16, अपर दीर 10, लोअर दीर 5, चित्राल 7, मीर खानी 3, कश्मीर में गड़ी दुपट्टा 22, मुजफ्फराबाद एयरपोर्ट 9, सिटी 8, रावलाकोट 2, गिलगित में स्तूर 14, स्कर्दू 12, गिलगित शहर 6, बाग रोड और गोपिस में 4 मिलीमीटर, जबकि चिल्लास, दरोश 3, भुंजी 1 और पंजाब में मरी में 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा आप अपने शहर का मौसम कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और साथ ही में इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।